अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त हकीम सरफराज अहमद बरकाती दवाखाना रतुपुरा तहसील ठाकर द्वारा ज़िला मुरादाबाद। फ़ोन नंबर इसी पे व्हाट्सएप भी चलता है 70 550 17 232। हमारे यहाँ पर जंबो कोर्स की सुविधा, शादी कोर्स भी दिया जाता है। ऑनलाइन इंडिया में कहीं भी आप मंगा सकते हैं। शर्त यह है कि आपको पहले उसकी कीमत अदा करनी होगी। व्हाट्सएप कमेंट्स के ज़रिए आप हमसे अपना राब्ता कायम कर सकते हैं और जो भी आपकी परेशानी है उसको बयान करके हमसे आप अपनी दवाई ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो चलिए अभी बस आज चलते हैं एक ऐसे नुस्खे की तरफ जो बड़ा ही लाजवाब और कीमती नुस्खा है। ऐसे नौजवान भाई कि जिनके टखनों से घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, मर्दाना कमज़ोरी कमज़ोर हो चुकी है, रुकावट 0 मिनट पहुंच चुकी है, नफ्स में आज़ाए तनासुल में लिंग में बिल्कुल तनाव नहीं आता, महज उनका सामान पेशाब करने का लायक ही बन चुका है कि सिर्फ वो पेशाब करने के काम आता है, अपने ज़िंदगी का मज़ा नहीं उठा पा रहे हैं, मनी बहुत ज़्यादा पतली है, ठहराव रुकावट स्टेमिना बिल्कुल नहीं है, स्पर्म की स्पीड यानी रफ्तार बिल्कुल नहीं है, कीटाणुओं की दिक्कत है। तो इन तमाम परेशानियों से बचने के लिए एक बेहतरीन मुजर्रब नुस्खा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आइए चलते हैं इस नुस्खे की तरफ। बड़ा ही कीमती नुस्खा है। इस नुस्खे से तमाम लोग शिफायाब हो चुके हैं। आइए असबाब पैदा करते हैं, शिफा अल्लाह के हाथ में है। और असबाब का नुस्खा मैं आपको बताता हूँ जो ढीलेपन और टाइमिंग की कमी को दूर करता है, लिंग में आ जाए तनासुल में एक ज़बरदस्त तनाव पैदा होता है, मनी जितनी गाढ़ी होगी उतना ही हम बिस्तरी सेक्स करने में लुत्फ़ आएगा, मज़ा आएगा। तो आइए दोस्तों चलते हैं उस नुस्खे की तरफ। देखिए हमें क्या क्या चीज़ें लेनी है, ध्यान से सुने। और ये सारी चीज़ें पंसार की दुकान पे मिल जाती हैं। बस शर्त यह है कि जड़ी बूटी एक एक ओरिजिनल होनी चाहिए। जब ओरिजिनल जड़ी बूटी आप लेंगे तो उसका रिजल्ट ज़बरदस्त होगा। क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं हकीम साहब हम जब नुस्खा अपने हाथ से बनाते हैं तो उसमें किसी तरह की कामयाबी हमें नहीं मिलती, लेकिन जब आपके यहाँ से लेते हैं तो उसमें रिजल्ट आता है। तो दोस्तों मैं कहना चाहूँगा उसकी वजह यह है कि या तो आप नुस्खा सही नहीं बना पाते या फिर आपकी जड़ी बूटियों में किसी तरह की शिकायत होती है। तो दोस्तों आइए चलते हैं उस कीमती नुस्खे की तरफ। तो देखिए व्यूअर्स, हमें सबसे पहले क्या लेना है, तुख्मे कुर्तुम 30 ग्राम और पिस्ता। सभी जानते हैं कि पिस्ता लोग अक्सर नाश्ते में भी इस्तेमाल करते हैं, फ्रूट में यानी फ्रूट्स में वो आता है। तो पिस्ता ये भी आपको 30 ग्राम लेना है और बादाम 30 ग्राम, अखरोट 30 ग्राम, सूरंजान शीरी ये भी आपको 30 ग्राम लेना है। बूजी दान ये जड़ी बूटी है, ये इसको भी आपको 30 ग्राम ही लेना है। खरमा यानी खजूर या छुआरा, इसको भी आपको 30 ग्राम लेना है। और चिलगोज़ा ये भी आपको 30 ग्राम लेना है। और तुख्मे गुदाना ये भी आपको 30 ग्राम लेना है। जंजबील आप जानते हैं, उसको भी आपको 30 ग्राम ही लेना है। शकाकुल ये भी 30 ग्राम लेना है। और ज़ाफ़रान असली ये आपको 10 ग्राम लेनी है। अलसी 30 ग्राम। यानी ये सारी जड़ी बूटियाँ आपको इकट्ठा करनी है, ख़रीदनी है और ख़रीद के लाकर इन सबको अच्छे से कूट कर बारीक सफ़ूफ बना लें, कपड़ छन करके डब्बे में महफूज कर लें। और इसकी खुराक सुबह शाम एक चम्मच नीम गरम दूध से, यानी दूध गरम करके इतना ठंडा कर लें कि जिसको पीने में आसानी हो। 1 चम्मच सुबह खाली पेट, 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करें खाने से पहले। तो दोस्तों
اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک کام اور کرنا ہے کہ صبح کو نہار کو 2 تولہ سفید پیاز کا رس، عرق اور 2 تولہ شہد ملا کر استعمال کریں۔ کم سے کم اس نسخے کو دوستو آپ 40 دن استعمال کریے، پھر کمال دیکھیے آپ اپنے اندر۔ جن بھائیوں کو گھٹنوں میں کٹ کٹ کی آواز آتی ہے، کمر میں درد رہتا ہے، پنڈلیوں میں درد رہتا ہے، جسمانی کمزوری سے لے کر مردانہ کمزوری سب دور ہوگی اور آپ کا جسم ایک فولاد کا جسم بن جائے گا۔ تو دوستو یہ ایک بہترین نسخہ ہے، اپنے گھر پر بنا سکتے ہیں۔ ہر جڑی بوٹی، ہر چیز آپ کو پنسار کی دکان پہ مل جائے گی، بس شرط یہ ہے کہ اوریجنل ہونا چاہیے۔ تو دوستو ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں ایک نئے نسخے کے ساتھ۔ ہم لیتے ہیں آپ سے وداع۔ السلام علیکم۔